दोस्ती हो तो शोले के जय वीरू के जैसी, बेमतलब बिग गर्ल्स सुदामा कृष्णा के जैसी, बारिश में कुल्हड़ वाली चाय के जैसी, चाय की महक इलायची डालने के बाद हो जैसी, ढाबे के लच्छे पराठे पे सफेद मक्खन के जैसी, देर रात वाली भूख के लिए मैगी के जैसी, पल्लू पे सेफ्टी पिन के जैसी, मस्जिद की सुबह की आसान के जैसी, जो हमारी जिंदगी में इजाफा करे। दोस्ती चाहिए सिर्फ ऐसी।